मैं डॉक्टर विजयलक्ष्मी अहमदाबाद से माँ वीणा वादिनी को नमन, रायबरेली काव्यरस साहित्य मंच को नमन। आप सभी पटल के पीछे बैठे बुद्धजनों का बहुत बहुत हार्दिक वंदन, अभिनंदन। कविता मेरे लिए साधना है, जहाँ शब्द आरती बन जाते हैं और भाव भक्ति। आज उसी आराधना की कुछ पंक्तियाँ लेकर आप सबके बीच उपस्थित हूँ। आशा है मेरे शब्द आपके हृदय के तारों को छू जाएंगे। आइए शुरुआत करते हैं माँ वागीशा की स्तुति से। हे वीणा वादिनी शारदे शुभ्रे वसना, ज्ञान सुधा बरसा करो प्रकाशना। मंत्रों की माला, मंत्रों की माला स्वरी आलाप हो हृदय में मेरे, भक्ति का संचार हो हे वीणा वादिनी। आपको मेरी आवाज़ आ रही है? आपको मेरी आवाज़ आ रही है? नवे अंकुरों सा मन खिले गीत से, मधुरी माँ झरे माँ तेरी ही प्रीति से। हेलो, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? हेलो, मेरी आवाज़ आ रही है? नवे अंकुरों सा मन खिले गीत से, मूक अधूरों को वाणी उपहार दे। अज्ञानतम में ज्ञान दीप अनुहार दे। तेरे चरणों में मन मेरा रमता रहे, सद्बुद्धि की सरिता यूं बहती रहे। बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद दादा, प्रणाम आपको। शब्द श्रृंखला स्वर की मधु प्यास, तेरे आशीष से जग में ये प्रकाश। हे वीणा वादिनी शारदे शुभ्रे वसना, शुभ्रे कमलासना विराजे भवानी। करुणा सुधा बरसाओ माँ वाणी, करुणा सुधा बरसाओ माँ वाणी। जय जय शारदे वीणा झंकारिणी, भव सागर से माँ है पार उतारिणी। हे वीणा वादिनी शारदे शुभ्रे वसना, ज्ञान सुधा बरसा करो प्रकाशना।
करो प्रकाशिना। अब अगली ये मेरी स्वरचित कविता है जो धरा की चीख है। धरा अपनी नीली चादर में सिमट कर थक चुकी है। जंगलों की खामोशी, नदियों का मौन और पक्षियों की टूटी उड़ानें अब उसकी पीड़ा बयान करती हैं। वह हमें पुकार रही है, रुक जाओ मेरे अपने, स्वार्थ में मुझे मत मिटाओ, क्योंकि मेरा अस्तित्व ही तुम्हारी पहचान है। लीजिए प्रस्तुत है मेरी ये कविता। नीली चादर में छुपा के छार, सहे सैकड़ों बोझों का भार, नित्य सहती है चोटें बेसुमार, फरियादी बेबसी वाला चार। नीली चादर में छुपा के छार, कभी हरी तिमा उसकी शान, आज हो के बंजर सूखी जान। नदियाँ गीत सुनाती थी कभी, अब हुए मौन कहे कहे सभी। नीली चादर में छुपा के छार, आंधी बारिश तूफान कहरे, जंगलों की चुप्पी काटे फहर, अंधे शहर के शोर में खो गई, धरा की चीखें अकथ रह गईं। धरा की चीखें अकथ रह गईं। नीली चादर में छुपा के छार, सही सैकड़ों बोझों का भार। बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद दादा। फिर भी उठे हैं उसकी पुकार, हवा के झोंकों संग के मेरे यार, कि इंसान सुन ले उसकी बात, थोड़ा ठहर करी तो मुलाकात, थोड़ा ठहर करी तो मुलाकात। नीली चादर में छुपा के छार, सहे सैकड़ों बोझों का भार। अनेक ही फरियाद है धरा की, मुझे बचा फिर से संवार लो, मेरे वजूद से पहचान जान लो, मेरे वजूद से पहचान जान लो। ये बात बेटा अच्छे से मान लो। नीली चादर में छुपा के छार, सहे सैकड़ों बोझों का भार। जंगल के दिल में बजती थी, पत्तों की खड़कन हंसती थी, जहाँ पशु पक्षी थे हंसते गाते, मानो त्योहार में कोई लहराते, मानो त्योहार में कोई लहराते। मगर अब सन्नाटा है पसरा, कुल्हाड़ियों से फैला खसरा। देखिए, अब पेड़ पौधों को काट काट कर हमने उनमें एक संक्रामक बीमारी खसरा फैला दिया। हर तरफ बस टूटती डालियाँ, करती क्रंदन शहरी गलियाँ, करती क्रंदन शहरी गलियाँ। बेजुबानों की
आँखों में है डर, कहाँ जाएं छिपे कहाँ है घर। हर एक चीत्कार है अब मौन, कैसी हुई स्वार्थी मानव कौन। पक्षियों के घोंसले गिरते देखे, उड़ान में छिपे दर्द की रेखें। आकाश को देखते हैं बेबस, पूछ रहे कहाँ जाएं हम सब। नीली चादर में छुपा के छार, सहे सैकड़ों बोझों का भार। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद। पर मुझे लग रहा कि शायद मेरी आवाज़ आपके मंच तक नहीं जा रही है। कृपया मुझे आप बताएं कि मेरी आवाज़ जा रही है कि नहीं। हेलो, रायबरेली काव्य रस साहित्य मंच का बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद। मेरी आवाज़ जा रही है? हेलो, मेरी आवाज़ जा रही है? मेरी आवाज़ जा रही है? कृपया मुझे बताएं। मैसेज भी नहीं आ रहे हैं। जीवन एक अनवरत यात्रा है, जहाँ रास्ते वही रहते हैं पर यात्री बदलते जाते हैं। हर कदम पर नए सपने जन्म लेते हैं और अंततः सब अपनी अपनी मंजिल में विलीन हो जाते हैं। यही समय का सत्य है। पथ स्थिर पर पथिक क्षण भंगुर। इस भाव को बताती हुई मेरी कविता का शीर्षक है पथ और पथिक। पथ वही रहता है सदा, पथिक नए नजर आते। जीवन के इस पथ में सपने फिर नए संजोते, सपने फिर नए संजोते। आप लोग मेरी आवाज़ सुन रहे हैं? कभी हंसते कभी रोते, सुख दुख के संग चलते। एक दिन सब छोड़ यही मंजिल में पहुँचे हैं जाते, मंजिल में पहुँचे हैं जाते। क्षण भंगुर है यह यात्रा, क्षण भंगुर है यह यात्रा। कोई न यहाँ टिक पाते, पथ वही रहता लेकिन, पथ वही रहता लेकिन। पथिक नए नजर आते,
पथिक नए नजर आते। जीवन की यही सच्चाई हर दिल में बसे है गहरी। पथ वही रहता है सदा, पथिक बदल जाते प्रहरी। आपका बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद। पर मेरी आवाज़ आप तक शायद नहीं पहुंच रही है, क्योंकि मुझे कोई भी कमेंट्स नहीं दिख रहे हैं। हेलो आदरणीय, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? यह कविता मेरी उन अमर वीरों को समर्पित है, उनको नमन है जिन्होंने मातृभूमि की रक्षा के हेतु अपना सर्वस्व समर्पित किया। उनके साहस, त्याग और देशभक्ति की ज्वाला सदैव हमारे हृदयों में प्रज्वलित रहेगी। जय हिंद, जय भारत। कविता का शीर्षक है भारत के वीर। भारत के वीर सपूत देश हित जान गंवाई, अपनी दी जान कभी गर्दन नहीं झुकाई। दिल में देश भक्ति की है ज्वाला धधकती, जो कभी नहीं बुझती, हृदय पुंज सी जलती, हृदय पुंज सी जलती। भारत के वीर सपूत देश हित जान गंवाई, अपनी दी जान कभी गर्दन नहीं झुकाई, कभी गर्दन नहीं झुकाई। दुश्मनों के समक्ष कभी नहीं झुका है भाल, स्वदेश रक्षा हेतु हमेशा तैयार रहेगा लाल। वीरता की कहानियाँ, वीरता की कहानियाँ करें आज भी प्रेरित, देश की रक्षा में करते वीर शीस हैं अर्पित। सच्चे देश भक्तों ने सर्वस्व किया अर्पण, देश की आजादी हेतु घर द्वार समर्पण, घर द्वार समर्पण। उनकी कुर्बानी को हम कभी नहीं भूलेंगे, कहानी वीरता की हम हमेशा याद रखेंगे, हमेशा याद रखेंगे। धरा पर जिनकी वीरता की अमर कहानी, भारत के सपूत सच्चे जुझारू बलिदानी, भारत के सपूत सच्चे जुझारू बलिदानी। सीमा पर हैं खड़े तान हिमालय सा सीना, हर तूफान में उनको, हर तूफान में उनको शंभू सगरल है पीना, शंभू सगरल है पीना। भारत के वीर सपूत देश हित जान गंवाई, अपनी दी जान कभी गर्दन नहीं झुकाई।
रात अंधेरी संघर्षों की या धूप रहे कड़ी, रक्षक वे कभी न झुके कैसी पड़े घड़ी। देशभक्ति की लहरें जिनकी सांसें बसती, उनके दिल में वंदे मातरम की धुन सजती। आपका दादा बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद। पर मंच के और सदस्य नहीं जुड़ते दिखाई दे रहे, मुझे उनके कमेंट्स भी नहीं दिख रहे। हर एक के गोली का वे वार हंस के सहते, माँ की गोद में लेटे आंसू न कभी बहते। उनकी आँखों में बस एक ही था सपना, भारत माता को बनाना है स्वर्णिम रत्ना। जब भी देखें संकट वे सबसे रहें आगे, अपने खून से सींचते धरती पूत जागे। उनके लिए नहीं कोई खुद की थी आशा, बस देश की रक्षा ही उनको रही अभिलाषा। उन वीरों को बार बार नमन है। वीरों का ये बलिदान कभी ना होगा व्यर्थ, हर भारतवासी पर उनको सदैव रहेगा। धन्य है वे माई जिन्होंने जन्मे ऐसे लाल, जिनके जज्बे के आगे झुकेगा हर भाल। अब इस कविता का अंतिम बंद है। जय हिंद का नारा उनकी जुबान में होता, हर लम्हा वे देश के हित जीता और मरता। देश के हित जीता और मरता। इन वीरों के नमन में झुकता शीस हमारा। भारत वीरों तुमसे ही है भारतवर्ष न्यारा, भारतवर्ष न्यारा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद दादा। पर मुझे अभी भी आपके अतिरिक्त और किसी के कमेंट नहीं दिख रहे हैं। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा अपने काव्य पाठ के लिए। हेलो, मेरी आवाज़ आ रही?
अब ये मेरी स्वरचित कविता रिश्तों के रूठने से आंगन सूने हो जाते हैं, तो एक कोशिश रिश्तों को गले लगाने की ज़रूर करनी चाहिए। हो सकता है फिर से महक उठे बचपन की खुशबू से भरा हुए आंगन। इस कविता का शीर्षक है मेरी कैसे संभलेगा आंगन। सपने सजते आंगन हंसी की छाया होती थी, सपने सजते आंगन हंसी की छाया होती थी, हर कोने होती बातें खुशबू महका करती थी, खुशबू महका करती थी। फूलों से खिलते बचपन रिश्तों में रहे मिठास, अब हर तरफ है सन्नाटा आँखों में बसे एक प्यास। सपने सजते आंगन हंसी की छाया होती थी, हंसी की छाया होती थी, बुजुर्गों की छाँव गई, बुजुर्गों की छाँव गई, उनके संग कुछ रस्में भी, उनके संग कुछ रस्में भी, होठों में मुस्कान फबे पर दिल बिंधे कसमें सी, भाई बहन बिखरे सब अपने अपने शहरों में, दिल तो जुड़ते हैं फिर भी दूरी होती पहरों में, दूरी होती पहरों में। माँ के हाथों के स्वाद गए पापा की फटकार, अब तो मोबाइल मैसेज की आ गई बहार, रिश्ते हुए कैलेंडर पर त्योहारों में कुछ घंटों के, मन करता है लौट चलें उन प्यार भरे पलों में। कैसे संभलेगा अब आंगन, कैसे संभलेगा अब आंगन। इस कविता का मेरा अंतिम बंद है। कैसे संभलेगा अब आंगन जब दिलों में दीवारें, जहाँ साथ था सुकून कभी वहाँ अब हैं तकरारें। अगर ये आंगन फिर से हंसे तो चलें कुछ कदम, अपनों को फिर से गले लगाएं, रिश्तों को दें दम, अपनों को फिर से गले लगाएं, रिश्तों को दें दम। कैसे संभलेगा आंगन, सपने सजते आंगन हंसी की छाया होती थी, हर कोने होती बातें खुशबू महका करती थी, खुशबू महका करती थी। बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद आदरणीय। बहुत बहुत धन्यवाद आपका आदरणीय RM लाल जी। मुझे तो अभी तक समझ ही नहीं आ रहा था, किसी के कमेंट्स नहीं आ रहे थे कि मेरा कार्यक्रम आप सभी को अच्छा भी लग रहा कि नहीं। अब ये कविता मैंने रहस्यवाद को लक्ष्य करके लिखी है। इसमें आत्मा और परमात्मा के मिलन को इंगित किया गया है कि उम्र रूपी समय बीता जा रहा है और कब तुम ईश्वर से मिलन साक्षात्कार को आगे बढ़ोगे। इस स्वरचित कविता का शीर्षक है
घूंघट के पट खोल सजन बुलावे तो इस घूंघट के पट खोल सजन बुलावे तो सखीरी रहना बीती जाए, सखीरी रहना बीती जाए। चुपचाप निहारे चंदा चांदनिया मुस्काए कि रहना बीती जाए, कि रहना बीती जाए। तारों की गवाही में, तारों की गवाही सपनों की ओर रजाई, सन्नाटों की बातों में यादों की परत चढ़ाई, यादों की परत चढ़ाई कि रहना बीती जाए। मधुर हवा का झोंका कहने को आतुर है, जैसे छूके तेरा आंचल, जैसे छूके तेरा आंचल खोने को पातुर है कि रहना बीती जाए, सखीरी रहना बीती जाए। दूर कहीं बंसी के सुर धीमे धीमे बहते हैं, मन के कोने में दबे अरमां कुछ जगते से हैं, कुछ जगते से हैं कि रहना बीती जाए, सखीरी रहना बीती जाए। सखी मत रह चुप अब दिली बात कह दे, जो तेरी आँखों में बसे, जो तेरी आँखों में बसे उस जग को सुनने दे कि रहना बीती जाए, कि रहना बीती जाए। ये मेरी रहस्यवाद की कविता है। रात का ये पर्दा अब बन कर आए प्रभात की रहना बीती जाए, तेरे सपनों के चिराग नए साजों के जज्बात की रहना बीती जाए। घूंघट के पट खोल सखीरी बिना घबराना, हर डर को कर पार पिया को अपना बनाना, पिया को अपना बनाना कि रहना बीती जाए, कि रहना बीती जाए, रहना बीती जाए सखीरी मिलन रुत आई ना, तेरी कदमों संग सारा मुकाम समय तू गवाए ना, समय तू गवाए ना कि रहना बीती जाए। घूंघट के पट खोल सखीरी सजन बुलावे तो सखीरी रहना बीती जाए, सखीरी रहना बीती जाए। हम सब अपने जीवन को यूं ही बिना किसी उद्देश्य को जीते चले जाते हैं। कभी दो क्षण तो हम उस अपने बनाने वाले का ध्यान कर लें। यही इस कविता का छुपा हुआ रहस्य था। अब जैसे कि आगे परसों के दिन करवा चौथ आने वाला है और ये मेरी प्रस्तुति उसी को है। उन सुहागिन सभी महिलाओं को अर्पित है। चांद की लुका छिपी में भी मेरे दिल की धड़कन सिर्फ तुम्हारे लिए। हर सुहागन औरत यही कहती है। कार्तिक चतुर्थी को करवा चौथ आए, बादलों की ओट में ये चांद छुप जाए,
बादलों की ओट में ये चांद छुप जाए। चांद निकला तो पिया जी नहीं आए, पिया आए तो बदली चांद छुप जाए। पिया आए तो बदली चांद छुप जाए। मीठी लुका छिपी मेरा दिल बहलाए। मीठी लुका छिपी मेरा दिल बहलाए। बिंदिया चमके वेणी मधुमह कुड़ाए, वेणी मधुमह कुड़ाए। निकल आया चांद पिया नहीं आए। निकल आया चांद पिया नहीं आए। कजरे की धार बुलाए गोरी शर्माए। चांद निकला तो पिया जी नहीं आए, पिया जी आए तो बदली चांद छुप जाए। हाथों की मेहंदी में नाम वे लिखा है, कंगन की आरसी चांद भी दिखा है। कंगन की आरसी चांद भी दिखा है। ओ चांद मेरे 7 जन्म का वर देना, अर्घ दूं तुमको ये स्वीकार कर लेना। अर्घ दूं तुमको ये स्वीकार कर लेना। जमी चांद तुम, जमी चांद तुम, वचन साथों निभाना। अर्थी को मेरी अपने कांधे में ले जाना, कांधे में ले जाना। भूखी प्यासी करती आपका दीदार, सदा सुहागन वर मांगूं कर 16 श्रृंगार। सदा सुहागन वर मांगूं 16 श्रृंगार। ओ 16 श्रृंगार। कार्तिक चतुर्थी को करवा चौथ आए, बादलों की ओट में चांद छुप जाए। पिला मुझको, पिला मुझको प्रेम सुधा जल सरसाना। प्रेम समर्पित बगिया को, प्रेम समर्पित बगिया को तुम्हें हरसाना। तुमसे मेरा जीवन पुष्पित है ये घर द्वार। साजन तुम बिन मेरा कोई न आधार। साजन तुम बिन मेरा कोई न आधार। चांद निकला तो पिया जी नहीं आए, पिया जी आए तो बदली चांद छुप जाए। बदली चांद। आपका बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। आदरणीय RM लाल जी, आदरणीय दादाजी, आपका बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद। मंच को नमन। रायबरेली साहित्य रस मंच को नमन। और आप सभी को करवा चौथ की अग्रिम बधाई एवं शुभकामनाएं। जय श्री राम।